माशाल्लाह चूज़ा आज हमारा 12 दिन का हो चुका है। आज मशीन मैंने फुल चलानी थी। प्लेट वाला दाना चूज़ा शौक से खाता है। अब रह गई बात प्लेटों की। वीडियो बनाने का टाइम मुझे मिलता ही रात को है। आज रात को हमारी खुराक आ चुकी थी। इनको तो हम बांध ही रखते हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू हसनैन भाई फ़किया व्लॉग में। आज फ़किया डे ओनली 12 होने जा रहा है। सबसे पहले चलते हैं हजीरे में। वहाँ पर मेरा असल में काम भी बहुत पड़ा हुआ है, तो मेरा इरादा ये है कि साथ में काम भी हो जाए और व्लॉग भी तैयार हो जाएगा। तो चलते हैं। 1 hour later. कभी कभी ऐसे होता है, वीडियो बनाने का टाइम मुझे मिलता ही रात को है। देखा जाए जैसा रिजल्ट दिन में आता है वैसा रात को नहीं आता। हजीरे में गुफ्तगू करने का मेरा एक ही मकसद था। हजीरे में मेरा कुछ काम भी है नहीं. तो फिर मैंने ये सोचा कि चलो साथ में गुफ्तगू भी कर लेंगे, हजीरे का काम भी खत्म कर लें। तो चलें शुरू करते हैं। आहा, बहुत चंगा ना. और अपने दोस्तों को बताता हूँ हमारा चूजा 12 दिन का हो गया है। आज रात को हमारी खुराक आ चुकी थी, जिसकी वजह से मुझे रात को व्लॉग बनाना पड़ा। नहीं तो मैं कोशिश यही करता हूँ कि दिन में ही व्लॉग बना लिया जाए। पहले तो इस खुराक को ख़त्म करते हैं। ये खुराक डालना हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर हम ये खुराक नहीं डालते तो बाद में जब हम मशीन चलाते हैं तो वहाँ पर हमारी खुराक कम पड़ सकती है। तो चलते हैं। One hour later. माशाल्लाह चूज़ा आज हमारा 12 दिन का हो चुका है। 3 दिनों के अंदर इसका मिज़ानिया किया जाएगा कि ये कितने ग्राम का हो चुका है। आज मशीन मैंने फुल चलानी थी। जहाँ से मैं एंट्री लेता हूँ वहाँ से ऑन करनी थी। वो इसलिए कि हमारा चूज़ा अब बड़ा हो चुका है। जहाँ एक टाइम खुराक चलती थी अब 2 टाइम चलती है वहाँ पर। अब मैं इसलिए वापस जा रहा हूँ ताकि वहाँ से ऑन करूँ और यहाँ से आगे बटन ऑफ करूँ। अब रह गई बात प्लेटों की। ये जो लाल रंग की प्लेटें नज़र आ रही हैं कल उठा दी जाएंगी। ये सारी साइड से हमने प्लेटें उठा दी हैं। सिर्फ अभी 3 खात में प्लेटें रखी हैं। प्लेटें उठाने का एक ही मकसद है, चूज़ा जब भागता है प्लेटों की वजह से टक्कर ना खाए, क्योंकि चूज़ा अब बड़ा हो चुका है। माशाल्लाह मैंने एक हिसाब लगाया है, प्लेट वाला दाना चूज़ा शौक से खाता है। इस बारी जो हमारा चूज़ा आया है माशाल्लाह पहले से बहुत ही हेल्दी है। पिछले मंथ जो चूज़ा आया था हमारा वो बेचारा बीमार हो गया था, लेकिन माशाल्लाह ये वाला चूज़ा बहुत ही हेल्दी है। बस मेरे जाने से पहले ये ऐसे सही सलामत रहे ताकि जाते जाते अच्छे तरीके से इसको कंपनी में भेज दिया जाए, मेरी टेंशन खत्म हो जाए। फिर इसे बोलते हैं पूरी फौज। जिधर देखो फौज ही नज़र आती है। अब चलता हूँ पीछे, बटन ऑन करूँ और निकलूँ।
अपने पैर मैं इसलिए ज़मीन के करीब रख कर चलता हूँ ताकि मेरे पैर के नीचे कोई चूज़ा ना आ जाए। अगर मेरे पैर के करीब कोई चूज़ा आ भी जाता है तो मैं इसको अपने पाँव से ही साइड पर कर देता हूँ। ऐसे चलो। रात के वक्त हम पंखा एक ही चलाते हैं, रात को मौसम ठंडा होता है इसलिए। इनको तो हम बंद ही रखते हैं जब तक चूज़ा बड़ा ना हो जाए। इस लाइन में तो हमारी प्लेटें अब है ही नहीं बिल्कुल भी, सिर्फ इन 3 खत्तों के अंदर ही हमारी प्लेटें हैं बस। कल तक ये लाल प्लेटें भी हम उठा देंगे इंशाल्लाह, ताकि चूज़ा इन प्लेटों से खुराक खाए। रात के 10 बज रहे हैं और अब हमारा काम ख़त्म हुआ है। की करिए बच्चे, बात है टुक्कर पानी भी तो कमाना पैंदा है ना। काम हमारा ख़त्म हो चुका है, अब निकलते हैं फटाफट यहाँ से। यहाँ पर मेरा व्लॉग एंड करने का टाइम हो चुका है। बाकी अपना ख्याल रखें, मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। अस्सलाम वालेकुम।